राम राम दोस्तों, गुड इवनिंग। जय हनुमान दोस्तों। फिर से स्वागत है एक और वाइल्ड रिलैक्सिंग कैंपिंग, वो भी विंटर कैंपिंग है कि नहीं। ठंड तो जबरदस्त है ना। ठंड तो जबरदस्त है भाई। रास्ता भी क्या रास्ता था यार, मजा आ गया। खूबसूरत रास्ते देखकर अब हल्की हल्की धूप गिर रही है, अभी सनसेट हो जाएगा फिर तो भाई और भी जबरदस्त ठंड। क्योंकि पीछे देख रहे हो ये पहाड़ जंगल, पीछे थोड़ा आगे जाने पर दिखेगा शायद ये जो ऊंचाई वाला जगह है ना, इसके जस्ट पीछे वो वाला जंगल देखिए। पीछे मस्त जंगल है, भरपूर ऑक्सीजन है, एकदम फ्रेश एयर, ताज़ा ताज़ा है ना पूरा भाई। तो ताज़ा फ्रेश एयर के साथ ताज़ा फ्रेश एनिमल भी हो गए। खास करके उस दिन के जो शेर के बातें सुनने के बाद तो भाई पूछो मत, हालत पतली हो गई भाई। तो उसी हिसाब से आज भी मोटे मोटे लकड़ी कैंप फायर करेंगे, है ना। हाँ। लेकिन कुछ आइटम बनाएंगे जो कैंप फायर में बनेगा, थोड़ा चखने जैसा। तुम्हारे लिए स्पेशल एक खंबा लाया हूँ चखने के लिए, आगे बताऊंगा। तो उसके लिए थोड़ा इंतजाम करना पड़ेगा, तो कैंप फायर पहले कर देंगे टेंट लगाते ही, ठीक है। हाँ भाई। उसका क्या बोल रहे थे भाई? क्या बोल रहा था, मैं भी भूल गया भाई। चलो थोड़ा टेंट लगा लेते हैं, चलो। भाई पीछे का जंगल देख रहे हो ना, कौन सा, ये वाला बोल रहे हो या वो वाला? ये वाला भाई, ये वाला। हाँ, ये भी खतरनाक है भाई। रात को पूरा निगरानी के रखना है भाई। ये तो शेर आ जाएगा बोल रहे हो। कह नहीं सकते भाई, मुझे तो कहाँ कहाँ फंसा देते हो। तुमको फंसाने में भी मजा अलग है भाई। क्या मजा भाई, मेरा तो रात भर मुरा फट जाती है। मैं बिना फंसाए मेरा कैंपिंग नहीं गुजरता, क्या करूँ बोलो। फंसाने लगी भी हद होती है ना भाई। नहीं, तुम्हारे लिए कोई हद नहीं भाई। और भी बड़े बड़े फंसाने के प्लान कर रहा हूँ मैं, फिलहाल नहीं बताऊंगा। नहीं तो किस तरफ कूद के चले जाओगे पता नहीं मिलेगा तुम्हारा फिर। भाई झील के पास लो भाई, या नदी के पास लो, और ये हॉन्टेड हाउस ये वाला मत लो भाई। मैं तो ऐसे ही डरपोक आदमी हूँ भाई। और डरा देता हूँ बोल रहे हो। तुमको क्या भाई, शमशान में जाके भी सो जाओगे। मैं तो नहीं पाऊंगा भाई। आदत डालो भाई थोड़ा, कहीं भी सर्वाइव कर सकते हो। देखो ये तुम्हारे तुम में वो क्या बोलते हैं, सर्वाइवल का वो क्वालिटी डेवलप हो जाएगा, स्किल आ जाएगा ना तुम में वो। नहीं भाई, मुझको वो स्किल नहीं चाहिए है भाई। भाई ठंड तो पूरा जबरदस्त हो रही है भाई। मुंह की बात छीन ली, अभी मैं वही बोलने वाला था। ठंड के मारे अभी से ही हालत खराब। हाँ, देखो पहले आग का बंदोबस्त कर देते हैं भाई। आग लगा लेंगे पहले। मैं तो ऑलरेडी जमने लगा हूँ, कान वान पूरा एकदम ठंडा हो गया भाई, पूछो मत। तुम्हारा हेयर टकले जैसे क्यों लग रहा है भाई मुझे? टकले जैसे टकला लग रहा हो तुमको? छोटे कर लिया भाई थोड़ा। वो क्या है, कंघी करने में दिक्कत आ रही थी तो। हाँ हाँ। ज़्यादा लंबे रखने से काम वाम करते करते इधर उधर हो जाए करते थे। अब क्या मैं सिनेमा एक्टर हूँ? यहाँ हो जाएगा, दूरी सही रहेगा तो छींटे नहीं जाएंगे। हो जाएगा तो ये डिस्टेंस सही रहेगा। देखो भाई, ऐसे छोटे छोटे मिल गए। पकड़ा है मैंने भी कुछ। हाँ, ये देखा है। आग पकाने में काम आग आएगा भाई। पकाने में? आग को कब से पका रहे हो तुम? खाओगे क्या आग आज? पकड़ाने में बोल रहे हो क्या? चलो उस तरफ थोड़ा देखते हैं।
मैं थोड़ा टेंट का एरिया भी उजाला कर देता हूँ। तो शेर याद आ गया मुझे फिर से। पीछे से भी थोड़ा थोड़ा देखते रहना, तुम्हारे पीछे से। ठीक है भाई, मैं तो आग का बंदोबस्त कर रहा हूँ। पता नहीं लगेगा कहाँ से क्या आ जाएगा। चला लूँ क्या? चला लो भाई, काफ़ी ठंड हो रही है। ये सब करते करते काफ़ी टाइम भी हो गया ना। जल्दी अंधेरा हो जाता है ठंड के मौसम में। कुछ करने के लिए और करने के लिए कुछ टाइम ही नहीं दिया। देखो आजकल काफ़ी दूर भी आते हैं ना। आज का भी लोकेशन ना करीब करीब कितना 20 किलोमीटर बढ़ गया। वो जो जंगल दिखाया था ना उस दिन, ये इलाका भी उसी आसपास है। मतलब कितना दूर आना पड़ता है देखो। हाँ, और देखेंगे भाई फ्यूचर में 15-20 किलोमीटर नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा 60-70 किलोमीटर वो हॉन्टेड कैंपिंग क्या था वैसे जाएंगे। वैसे थोड़ा दूर दूर जाएंगे भाई। प्लानिंग किया है तुम्हारे भाई लिए? भाई वो वांटेड नहीं भाई, मेरे जुबान से चला आया। जो वांटेड जुबान से आया बढ़िया आया भाई, सच बोला तुमने। नहीं भाई, मस्त लोकेशन, 60 किलोमीटर दूर, बढ़िया लोकेशन, यकीन मानो मस्त जगह है। नहीं कहते कहते मैं वो हॉन्टेड कैंपिंग वो 60-70 किलोमीटर बोल दिया भाई। वांटेड नहीं जाएंगे भाई। वांटेड नहीं जाएंगे, हॉन्टेड नहीं भाई। तो लोकेशन जाओगे देखो, फिर ऐसे मेरे गुण गाओगे, मेरे गुण गाते गाते नहीं थकोगे। देखो नहीं, कितने बार तो गुण तो गाते गाते मैं पूरा रात भर 5 दिन तक गाता रहा भाई। झील या क्रिक ऐसे पास लो भाई। आज भी एक क्रिक है, दिखाऊं? थोड़ी देर बाद दिखाऊंगा, रुको। कहाँ है यहाँ पे? ये मस्त क्रिक है, पास में ही दिखाऊंगा थोड़ा। चारों ओर तो जंगल ही जंगल है, कहाँ क्रिक दिखाओगे? जंगल में ही तो क्रिक मिलते हैं, पास में है, दिखाऊंगा थोड़ा। थोड़ी देर रुक जाओ, थोड़ा काम तो खत्म करे। तो जैसे मैं कह रहा था, 2 तरह का चिकन, मतलब चिकन तो एक तरह है, 2 तरह का आइटम बनाएंगे हम। थोड़ा सा दही चाहिए। यहाँ पे अलग से 4 अच्छे अच्छे पीसेस थोड़ा चूज करके निकाल लिए हैं। थोड़ा सा दही इसमें डाल दूँ? हाँ डालो भाई। हो जाएगा भाई। ये देखो, ये अलग चिकन है। ये जो नए तरीके से जो आइटम बनाएंगे उसके लिए वो बारबेक्यू कर लेंगे थोड़ा। तो मैं क्या करता हूँ, पहले इसको ही थोड़ा उबालना पड़ेगा, फिर जो अंगार बचेंगे उससे वो बना देंगे। इसलिए अभी चाहिए इसमें खड़े मसाले, तेज पत्ता 2 और खड़े मसाले सब कुछ, जैसे कि दालचीनी, बड़ी इलायची, काली मिर्च, छोटी इलायची और जीरा डाल देता हूँ इसमें। ये बारबेक्यू का बंदोबस्त करने के लिए ये इसमें नमक डालना पड़ेगा रे बाबा, नहीं तो नहीं चलेगा। डालो भाई। हल्दी नहीं डालने से नहीं होगा क्या? थोड़ा डाल देता हूँ, नहीं तो कलर के लिए थोड़ा। हाँ डालो भाई। हल्दी तो टेस्ट में पूरा एक्सपोर्ट है भाई। एक्सपोर्ट है, सेहत के लिए भी एक्सपोर्ट होता है ना। वो शेर के ऊपर भी नज़र डालते रहो भाई, वो भी शिकार करने में एक्सपर्ट है, कहीं हमारा ही शिकार ना कर ले। देखो नहीं कहाँ रखा भाई, हमारा जल रहा है तो भाई। चावल वो आग के ऊपर बिठा दिया है। हाँ वो जल रहा है, तुमने फिर बोला हमारा जल रहा है, हमारा क्या जलेगा? चावल जल रहा है, ये सही है। नहीं भाई, वाइल्ड प्लेस में कैंपिंग करना भी बहुत खतरों का खिलाड़ी है भाई। खतरों का खिलाड़ी है मतलब खतरों से खाली नहीं बोल रहे हो। देखो तेल को स्वेटर पहना के लाता हूँ ठंड की वजह से, कहीं तेल जम ना जाए इधर बर्फ की तरह। पानी तो बर्फ जम रहा है भाई, तेल बर्फ जमेगा क्या? पता नहीं, कभी ट्राई नहीं किया। ट्राई करेंगे क्या कभी? देखो तो आज जाके ऐसे करो,
ये वाला तेल फ्रिज में मार दो, बर्फ होता है कि नहीं मैं थोड़ा देखना चाहता हूँ भाई। ये सब एक्सपेरिमेंट तुम ही करते रहो भाई घर में। और कुछ बाकी रहेगा क्या? वो तो बाकी नहीं, ये चूल्हा देख रहे हो, इसको सेटअप कर लेंगे। इसमें आग जला के पहले उसको उबाल लेंगे, फिर जो अंगार बचेंगे उसमें ये बारबेक्यू बनाएंगे। सही है? सही है भाई। कितने दिनों बाद ये चूल्हा निकला है भाई, देखो एक अरसा हो गया लगता है जैसे। इसके बारे में मैं तो भूल गया था लगभग। हो गया, इसको छोड़ देते हैं। हाँ ये मैरिनेट होता रहे जब तक वो उबलेगा। थोड़ा चाट के देखो भाई क्या हुआ है। बढ़िया टेस्ट लग रहा है भाई। ये झूठे तरह पर चाटने से क्या होगा भाई? तुमसे ही सीखा है मैंने, एक बार खिलाया था, हाँ कर दिया था, याद है कि नहीं तुमको? ट्रेनिंग भी किसने दिया मेरे को? तुम ही ने तो दिया। गुरु कौन है बोलो? चावल हो गया क्या वहाँ पे? हाँ थोड़ी देर बाद भाई। ये बढ़िया आइडिया किया, डायरेक्ट लकड़ी के ऊपर ही। समझ में आया क्या? या जो कैंप फायर कर रहे थे, हाँ उसके ऊपर ही चावल लाश के बिठा दिया। हाँ वही मैंने देखा। और थोड़े मोटे मोटे लकड़ियाँ पूरा डाल हो देंगे। गया। हो गया, बढ़िया बढ़िया। रहा है, मस्त है। ये भी हो गया लगता है। हाँ हो गया। क्या उबल रहा है भाई सच में? ये लकड़ी भी देखो यार, जुगाड़ किया था, ये पूरा ढल जा रहा है ना उस तरफ, इसीलिए निकाल देता हूँ। निकाल दो। थोड़ा सा तेल मालिश कर देता हूँ इसमें, ठीक है? चिपकेगा नहीं ना। ठंड को और संभाल नहीं पाऊंगा। वो तो चिकन वहाँ पे हो रहा है, तब तक इधर एक सूप भी बना लेता हूँ भाई, गर्मा गर्म। मज़ा ही आ जाएगा दोनों को, है कि नहीं? आज चाय नहीं बनाएगा भाई? चाय नहीं भाई, ऐसे ठंड में सूप ही पियेंगे आज। चाय बनाता हूँ तो चपरा चपरा लगता है बोलते हो, और सूप पी के देखो क्या लग रहा है बोलोगे फिर? पीते पीते काम करेंगे भाई धीरे धीरे। क्या बोल रहे हो? थोड़ा अच्छा से बनाओ भाई। और कितना अच्छा से बनाऊँ भाई? हर बार तो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ कर ही दे रहे हो भाई। हाँ, इतना बढ़िया बनाने के बाद तुमको गड़बड़ लग ही जाता है, तो मुझे लगता है ताज से ही शेफ मंगवाना पड़ेगा फिर। कैंपिंग में तुम्हारा नहीं होगा और लगता है। उधर चिकन की खुशबू भी आने लगी है भाई, अभी से ही थोड़ी थोड़ी हो रहा तो हो रहा है। मैं क्या सोच रहा हूँ ये उठा के यहाँ से ही उधर भाग जाऊंगा। तुम काटते रहोगे उधर, फिर बोलूंगा वो शेर आया था उठा के लेके गया। तो बोल ही रहे तो उल्टा भी देता हूँ इसको भी थोड़ा थोड़ा। नहीं जल नहीं रहा है, बढ़िया बन रहा है। गर्मी में ही क्या पक रहा है भाई सच में। क्या चिकन की खुशबू आ रही है यार। तुम काटते रहो, मैं भाग रहा हूँ यार यहाँ से ही। कहाँ भागो भाई?
बढ़िया फ्रेश पुदीने के पत्ते हैं तो आज। साथ में घास भी लाए हैं लगता है। घास कहाँ है भाई? वो वाला लंबा वाला। हाँ, तुम्हारा आँख बहुत तेज है भाई। मिलाएंगे क्या? मिला तो तुम खाओ, अलग से मिलाओ तुम्हारे लिए। सूप तो हो गया भाई। वो चिकन का पकौड़ा कितने बजे होगा? नहीं आज खिलाने के लायक होगा तो, या कल खिलाओगे भाई? मेरे को क्या बोल रहे हो भाई? बात तो ऐसे कर रहे हो जैसे मैं हूँ खुद आग हूँ। आग को पूछो ना जाके, मैं क्या करूँ बोलो? आग जलेगा तो पकेगा ना। आग स्लो स्लो पकड़ रहा है देखो ठंड की वजह से, मैं क्या करूँ? जबरदस्त ठंड भाई। इतने देर से सूप पकाया भाई, उबाला है ना? तपरा तपरा लग रहा है। नहीं अच्छा लग रहा है। तपरा तपरा बोलते तो अभी आग में नहीं बिठा देता, नहीं तो स्टोव में ही जाके तुमको। इसको और भी थोड़ा जायकेदार बना सकते हैं। रुको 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 रुको, हमारा सीजनिंग है, ये थोड़ा थोड़ा डाल देंगे। ये क्या पेट साफ होने के लिए क्या? हाँ बिल्कुल, तुम्हारा होता नहीं ना सर्दियों में इसीलिए। पेट साफ होगा या 2 दिन तक मेरा आवाज है तो सुने? या खुद ही साफ हो जाओगे बोल रहे हो क्या? घबराओ मत, तुमको साफ नहीं करूंगा, पेट ही साफ करवाऊंगा। ठीक है, नीचे से कुछ नहीं निकलेगा तो? वो तो पता नहीं भाई, तुम्हारा क्या चल रहा है। मेरे को एक्सपेरिमेंट नहीं कर रहे हो तुम? ये भी डाल रहा हूँ भाई अपने में, ये देख रहे हो, ये देखो। आया टेस्ट अभी? टेस्ट तो पूरा जबरदस्त है। ये कहाँ से ट्रेनिंग लिया भाई? ये खुद से बना लिया भाई, अभी ट्रेनिंग वेनिंग कुछ नहीं है इसका। नहीं अच्छा तो लग रहा है। गर्मा गर्म सूप, वो भी अभी चटपटा बन गया एकदम। बढ़िया है। अच्छा से तुम्हारा शैतान दिमाग लगाया। और नहीं तो क्या, इधर जायका कैसे निकलता है। गजब स्वाद है कि नहीं? बढ़िया दोस्तों, सच में काम आ गया। देखो अभी कोस रहे थे मुझे, ये टाइम ले लेकर पकाने से ऐसे होता है देखा? वो मुझे भालू जैसी आवाज आया पहले। लाइट डाल के देखा, वो देखा ना कुछ आंखें कुछ चमक रही थी उधर। नहीं देखा, पता नहीं क्या था। थोड़ा दूर है। काफी दूर है, उस तरफ है। अब तो कान खुले रखने पड़ेंगे भाई, चाहे ठंड हो जो हो। ठंड से बचेंगे, सुनाई नहीं देगा दूर से कुछ। एक और ट्रेजेडी हो गया है जानते हो? क्या भाई, बीवी छोड़ के चला गया क्या? आप पता तुम्हें बस वही तुम्हें तो छोड़ के चली जाती है क्या? तो वही सोचता है तुम। बात तो ऐसी कर रहे हो भाई। मतलब हाँ, ऐसे ही कुछ कुछ हो गया है। मतलब क्या हुआ, बहुत सारे कमेंट आते हैं भाई, वो जो हॉरर कैंपिंग किया, मस्त कैंपिंग किया, ऐसे ही कंटेंट होना चाहिए, लगातार थोड़ा बनाइए बोलते हैं। बनाने का मन भी है बहुत, लेकिन क्या होता है उसके लिए दूर दूर जाना पड़ता है, तो मोटा मोटा खर्चा भी करना पड़ता है कि नहीं? तो खर्चा करने से पीछे नहीं हटता मैं, लेकिन प्रॉब्लम ये है, देखो अभी तक 15,000 कुछ व्यूज गए हैं, ठीक है? 2 दिन में रेवेन्यू देखोगे जो इनकम जनरेट होता है $3.72। देखो ये देखो देखो, 15,000 व्यू में $3.72, जो कि हम लगभग दूसरे वीडियो जो बनाते हैं करीब $6-7-8 मिल जाता है। $6-7-8 होने से थोड़ा काम करने के लिए कुछ तो निकलता है। जो खर्चा क्या रहेगा पता है? डॉलर के हिसाब से खर्चा कितना हुआ? लगभग $22 खर्चा हुआ, अप्रोक्सीमेटली
$22 में से $3 $3.5 निकला भाई। अब इसका क्या मैं अचार डालूं? तो इसी वजह से ही रेगुलरली ऐसे दूर दूर जाके कंटेंट बनाने में मुश्किल होता है। रोजाना ऐसे अगर बनाते जाएंगे तो मैं तो भिखारी हो जाऊंगा भाई। कहाँ से इतना खर्चा करूंगा? कुछ तो मिले। मैं सोच रहा था चलो भाई प्रॉफिट ना हो ना सही, कम से कम जो ओरिजिनल लगा है वही तो निकल जाए कम से कम। इसीलिए प्रॉब्लम होता है दूर दूर हमेशा के, मतलब थोड़ा रेगुलरली ऐसे कंटेंट बनाना थोड़ा मुश्किल होता है। मोटा मोटा खर्चा हो जाता है, ऊपर से ये निकलता नहीं। पता नहीं आजकल इसको क्या हो गया, ऐसे कम कम रेवेन्यू बन रहे हैं भाई। ये तो जाके बनाने के लिए तो मैं हमेशा तैयार रहता हूँ दूर दूर जाने के लिए। देखते हैं आगे आगे वीडियोस में अगर कुछ खर्चा निकलेगा, वही खर्चा दोबारा खर्च करके ही ऐसे दूर जाना पड़ता है। ये तो फिर घर कैसे चलाएंगे? फिर मुश्किल हो जाएगा कि नहीं? लकड़ियों के आदमी जल्दी हो जाएगा। हाँ, हाथ सब सुन हो जा रहा है। इतना ठंड हो रहा है। बन जा रहे हैं। वैसे लाइट भी डालता हूँ तो देखा करो बीच बीच में। हाँ हाँ, सही कहा आपने। उस टाइम में तो भालू जैसे आवाज आया था मुझे भी। ये तो आग के मजा ले लेके भूल गए थे। भूल गए थे। सही में याद दिला दिया। देखो देखो गड़बड़ हो जाएगा। इस तरफ थोड़ा देख लो। ये एरिया में मुझे लग रहा था आग पूरा आग सफिशिएंट है भाई। जानवर पास में नहीं आएगा लगता है। और खाना भी बढ़िया बन जाएगा। तुमको क्या लगता है जानवर आएगा पास में? आएगा, रात को आएगा, अभी नहीं आएगा शायद। वो शेर मतलब वो जो तेंदुआ, तेंदुआ के बारे में न्यूज में दे दिया था। उसके बाद ही लेपर्ड लिखा था उसमें, लेपर्ड आ गया है बोल के। लेपर्ड वगैरह आ गए तो टेंशन हो जाएगा ना भाई। तेंदुआ आग को डरते हैं या नहीं? पता नहीं। नमक डाल के तड़का भी लगा देंगे, टमाटर गल जाएंगे ना। तो वो टमाटर गलेगा, मसाले रेडी रहेंगे, है कि नहीं? तो वो होता रहेगा, ये डालते रहेंगे, जल जाएगा, डबल काम। लाल मिर्च पाउडर निचोड़ देता हूँ एकदम। हो रहा है भाई, वो क्या हो रहा है, सर्दी है ना जोरदार। सर्दी की वजह से थोड़ा भी आग कम हो जाता है ना, ऊपर से ओस गिरते हैं, ठंड गिरती है तो धीमा हो जाता है और पकना थोड़ा कम हो जाता है। ये सब भी पूरा भीग गए, देख रहे हो? पूरा ओस गिर के पूरा एकदम ठंडा ऊपर से। इसके पास भी थोड़ा बैठ के मजा लूंगा भाई। ठीक है भाई, आग के पास मजा लेते रहो। इधर मैं डाल रहा हूँ सारे के सारे पाउडर मसाले। तो चिकन से भी जो पानी निकला था कि नहीं, वो भी थोड़ा डाल दूंगा अभी। भाई ये काम करते करते काफी देर हो गया लगता है। कितना हुआ? गैस मारूं? हाँ? लगभग 10:30 हो गया होगा। देखो तो मेरा गैस सही है कि नहीं। अल्बोग क्या बोलते हैं? अल्बोग की अलबोग लगभग बोल रहे हो क्या? हाँ, वो थोड़ा थोड़ा भाई 5 मिनट में फेलूर बोल दी। मतलब क्या हुआ? 10-25 मेरे में तो लगभग ही तो बोला। लगभग 10:30 हो गया होगा बोला। 5 मिनट में क्या मेरे को फेलूर कर रहे हो यार तुम? लगभग सही बोल रहा था। मुझे पता है ना, काम करते करते क्या बचता है। आज क्या कम काम था? आज दिखेंगे पकने के बाद। इतने छोटे छोटे आलू लाते थे भाई। छोटे छोटे आलू? हाँ, मैं खेती करता हूँ घर में तो।
बड़े बड़े आलू लाया करो भाई। छोटे छोटे आलू लाकर मैं बिजनेस कराता हूँ भाई दुकानदारों की। आजकल तो आलू भाव भी बड़े बड़े आलू ही ढूंढोगे तो छोटे आलू कैसे बिकेंगे बोलो। और डालूंगा असल चीज। ये देखो फ्राई करके जो रखा था, क्या कलर है चिकन, मतलब अभी तो कलर नहीं आएगा, पका हुआ कलर देखो, सफेद सफेद है, पकेगा बढ़िया मसालों के साथ। डाल दूं? डालो। इस रेसिपी के नाम तो बताया नहीं। बताऊं? ये रेसिपी का नाम है नए तरीके से। नाम नहीं होगा भाई कोई नाम, मुझे नहीं पता, कमेंट करके हमारे दोस्त लोग बताएं। ये उबाल के चिकन पकाने को क्या बोलते हैं, स्टीम चिकन ऐसे कुछ बोलते हैं शायद। लेकिन थोड़ा नया तरीका कर दिया, बढ़िया लगा कि नहीं बोलो, मतलब खाने के बाद बोलोगे तुम पूरा ये बर्तन चबा के खा जाओगे। नहीं, तरीका तो पूरा अच्छा है। क्या लग रहा है भाई, मजा एकदम? मजा आ गया भाई। चिकन वाला पानी थोड़ा डाल देंगे। फिर थोड़ा नॉर्मल पानी में डाल देंगे ग्रेवी के लिए। बढ़िया लग रहा है भाई आपके पास, मुझे भी यहाँ पर। तुम भी कैंप फायर का मजा ले रहे हो। सबको तो डाल दिया और थोड़ी इधर ये थोड़ा उबल जाए, आलू थोड़ा गल जाए। काफी ठंड भाई। असल डर तो पीछे से ही है, वो ये जो ऊंचाई वाला जगह है उसके पीछे बड़ा जंगल है। मेरा फेस थोड़ा फट जा रहा है भाई। सर्दियों में फटते हैं ऐसे, हॉट फेस सब फटेंगे थोड़ा थोड़ा। आजकल तुम्हारा फेस में कौन सा क्रीम लगाते हो भाई? क्रीम? हाँ। बढ़िया क्रीम लगाता हूँ, सबसे मजेदार पता है क्या भाई? ये जो कैंप फायर बनता है उसका जो राख होता है कि नहीं, हाँ। तो राख में थोड़ा नारियल तेल डाल के, थोड़ा पानी डाल के ऐसे मुंह में चिपका लेता हूँ, बढ़िया होता है सब। पूरा फेस एकदम चकाचक। मुझे लगता है गाय के गोबर भी रख रहे होता है, रोकते होता है कि गाय के गोबर? गोबर लगाते हो क्या तुम? एकदम चकाचक बन जाओगे एक दिन में, देखो पूरा निखर जाओगे एकदम खूबसूरत। फिर लोग तुमसे पूछते फिर ये खूबसूरती का राज क्या है बोले। लेकिन राज किसी को नहीं बता रहा, तुम्हें बता रहा हूँ सीक्रेट में, ठीक है? एक मछली और एक केकड़ा देखो भाई क्रिक के पास। केकड़ा ये आवाज कर रहा था क्या? अरे यहाँ पर एक बड़ा केकड़ा, अरे बाप रे, देख रहे हो? ये तो और भी मस्त बड़ा है भाई, दो दो केकड़े हैं। ये आवाज कर रहा था क्या? और एक मछली भी थी, भाग गई। यहाँ से आवाज आ रहे थे, कोई पानी पीने के लिए जानवर तो नहीं आया। देखो पकड़ोगे क्या केकड़े को? ये आवाज कर रहा था क्या? क्या बड़ा केकड़ा है भाई, खाओगे क्या? ये आज मूड नहीं है। आज मूड नहीं भाई। चिकन तो है क्या, और केकड़ा खाएंगे? छोड़ देंगे क्या? ना खाएगा भाई? हाँ छोड़ देंगे भाई, देखते हैं। छोड़ दे। हाँ छोड़ो। चलो भाई निकलते हैं भैया। वहाँ पे हमारा टेंट, और यहाँ से आवाज आ रहे थे क्रिक से। भाई धुआं धुआं हो गया चारों तरफ, देखो पूरा कोहरा जमने लगा है एकदम ठंड के मारे। क्या पकड़ा है भाई, देख रहे हो? सबसे पहले तो कसूरी मेथी,
पुदीने के पत्ते, धनिया पत्ते, थोड़ा सा दही डाल देंगे। बैटरी गया है भाई उसका। अभी मजा आया भाई मस्त आग के पास। क्या ग्रेवी बना सच में। गर्मा गर्म एकदम ग्रेवी भी देखो। है ना, गजब भाई, क्या टेस्टी बना है। सच में जवाब नहीं, नया तरीका काम आ गया। क्या लाजवाब ग्रेवी। जैकेट, उसके ऊपर स्लीपिंग बैग, शॉल, सब कुछ चाहिए भाई। इतना ठंड है आज तो। अंदर भी बिल्कुल वार्म नहीं है आज तो, पूरा ठंडा है। इतने आग छक लिए फिर भी ठंड है भाई। देखते हैं सुबह तक सही सलामत रहते हैं या जम जाते हैं बर्फ होके। फिर हमको पिघलाना पड़ेगा सूरज के सामने रख के। काम करते करते 12:30 हुए लगता है मुझे। आराम से 12:30।